जब पृथ्वी पर पानी था ही नहीं तो पहली बार बारिश कैसे हुई? दरअसल आज से लगभग 4 अरब साल पहले हमारी पृथ्वी का जन्म हुआ था। जन्म के बाद बहुत सारे उल्कापिंड पृथ्वी से टकरा रहे थे। उन्हीं उल्कापिंडों में से किसी पर पानी था और यही पानी जाकर चट्टानों के अंदर समा गया। लेकिन पृथ्वी की टेक्टोनिक प्लेट्स खुलने की वजह से पृथ्वी पर ज्वालामुखी फटने लगे और ज्वालामुखी के गर्मी की वजह से चट्टानों में जमा हुआ पानी वाष्प के रूप में पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में जमा हो गया। और कुछ सालों बाद जब पृथ्वी ठंडा हुआ तब बादलों में जमा वाष्प पानी पृथ्वी पर वर्षा के रूप में गिरने लगा। ये बारिश दिन या 2 दिन नहीं बल्कि ये घनघोर बारिश धरती पर लगभग 10 लाख सालों तक चली थी। यही बारिश की वजह से महासागरों का निर्माण हुआ। यदि आपको भी साइंस